الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور أما بعد مختصر سی حمد و ثنا کے بعد سورۃ الحج کی آیت نمبر 7 آپ کے سامنے پڑھی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرما رہا ہے وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ. فرمایا کہ قیامت آنے ہی والی ہے, بس قیامت آنے ہی والی ہے اور اس میں کسی قسم کا کوئی شک اور شبہ نہیں ہے. اور یاد رکھو جس دن قیامت آئے گی اس دن معاملہ یہ ہوگا کہ وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ, اللہ رب العالمین قبر میں سوئے ہوئے تمام لوگوں کو اٹھا کھڑا کرے گا اور تمام دفن کیے ہوئے لوگوں کو لا کھڑا کرے گا اور میدان محشر میں لا کر کے جمع کر دے گا. سورۃ القمر میں اللہ سبحانہ وتعالی آیت نمبر 6 اور آیت نمبر 7 میں ارشاد فرما رہا ہے فَتَوَلَّ عَنْهُمْ يَوْمَ يَدْعُ الدَّاعِ إِلَى شيء نكر خش عن ابصارهم يخرجون من الاجداث كانهم جراد منتشر. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے اعراض فرمائیے جس دن پکارنے والا ایک ناگوار چیز کی طرف پکارے گا. کوئی اٹھنے کے لیے خوش دلی سے نہیں اٹھے گا, کوئی یہ نہیں چاہے گا کہ میں مزے سے خوش دلی سے اٹھ جاؤں سوائے چند اللہ کے مقربین کے, سب دہشت میں اور پریشانی میں ہوں گے کہ اب میرے ساتھ کیا ہوگا. فرمایا جس دن ایک ناگوار چیز کی طرف پکارنے والا پکارے گا تو یہ سب لوگ سہمی سہمی نگاہوں سے اپنی قبروں سے یوں نکل رہے ہوں گے جیسے بکھری ہوئی منتشر ٹڈیاں ہوتی ہیں. جب ٹڈیاں کسی فصل پہ حملہ کرتی ہیں تو ان کی عادت ہے انتشار کرتی ہیں, پھیل کر حملہ کرتی ہیں.
खुल के हमला करती हैं। एक जगह पे कभी टिड्डी हमला नहीं करेगी, टिड्डी दल हमेशा फैला हुआ होगा, वो इहाता करेगी उस फसल का, इहाता करेगी उस जगह का जहाँ पे टिड्डी दल होना है, और फैल कर मुंतशिर होकर आएगी। ये अल्लाह ने टिड्डी की फितरत बनाई है, इसीलिए उनकी मिसाल देकर कहा कि जैसे बिखरी हुई टिड्डियाँ होती हैं, इस तरह ये बिखरे हुए उठेंगे, गोया के सारों को सारे कायनात से निकाला जाएगा और सब के सब निकाल कर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ दौड़ेंगे और सारे के सारे लोग अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ लपकेंगे। जनाब आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से किसी ने सवाल कर लिया तो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तफसार किया। सही बुखारी किताबुल जनाइज की रिवायत है, फरमाया क्या कब्र में अजाब भी होगा और क्या जब दफनाया जाएगा तो उसके बाद कोई मामला भी होगा? फरमाया हाँ, अजाबुल कब्र हक्कुन, कब्र में दफनाए जाने के बाद अजाब होगा, ये बिल्कुल सच बात है और बिल्कुल हक बात है कि दफन किए जाने के बाद अल्लाह की तरफ से शदीद किस्म की आजमाइश होगी और जिसके अंदर अजाब की सूरत भी दाखिल होगी। जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी रात को तहज्जुद के लिए बेदार होते तो हमेशा ये दुआ पढ़ा करते थे। सही इमाम इब्ने खुज़ैमा के अंदर सही सनद के साथ मौजूद है, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु अंता नूरुस समावाति वल अर्ज़, लकल हम्दु अंतल हक, व लिकाउका हक्कुन, व वईदुका हक्कुन, व अज़ाबुल क़ब्रि हक्कुन, वल जन्नतु हक्कुन, वन नारु हक्कुन, वस साअतु हक्कुन, वल क़ुबूरु हक्कुन। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम एक तवील दुआ फरमाया करते थे जिसका एक टुकड़ा यह है कि ए अल्लाह, मैं आपकी तारीफें बयान करता हूँ कि आप आसमान और ज़मीन के नूर हैं, अल्लाह आप ही के लिए तारीफ बयान करता हूँ क्योंकि आप ही सच्चे माबूद हैं और आपकी मुलाकात भी सच्ची है और आपकी वईदें भी सच्ची हैं, आपके वादे भी सच्चे हैं और कब्र का अजाब भी सच्चा है, जन्नत और जहन्नम भी सच्ची है और क़यामत भी सच्ची है और कब्र में दफनाया जाना भी सच्चा है। अल्लाह मैं इन सब पर ईमान लाते हुए आपकी तस्दीक करता हूं और यकीन करता हूं कि ये सारी बातें सच्ची हैं। अब अल्लाह आप भी मुझ पे शफ़क़त फरमाइए, रहमत फरमाइए, मग़फ़िरत का ऐलान सादिर फरमाइए और मेरे लिए बख्शिश की तरतीब मुकर्रर फरमाइए। इसी तरह अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जनाब उबै बिन काब रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब दज्जाल का जिक्र हुआ तो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनन अबी दाऊद 43 की रिवायत मौजूद है और मुस्नद इमाम अहमद के अंदर मौजूद है, फरमाया फतअवज़ु बिल्लाहि मिन अज़ाबिल क़ब्रि, तुम दज्जाल की बात करते हो वो तो बात की बात है, तुम अल्लाह से पनाह मांगो कब्र के अजाब से के जो होने वाला है और कब्र के अजाब से जिस हद तक पनाह मांग सकते हो पनाह मांगो क्योंकि ये हक और सच है और कब्र में जाने के बाद मुआमलात होने वाले हैं। अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सदकता इन्नहुम युअद्दबून अज़ाबन तस्मउल बहाइम। अब दो बूढ़ी औरतें यहूदी वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जौजा के पास आईं और कहने लगीं, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका फरमाती हैं कि कब्र वालों को उनकी कब्रों में बड़ा अजाब होता है। उम्मुल मोमिनीन कहती थीं कि मुझे तो मालूम नहीं था, लिहाजा मुझे अच्छा नहीं लगा कि मैं एक यहूदिया की तस्दीक करूँ कि तुम जो कहती हो सच है, वो तो जाके कहेगी कि उम्मुल मोमिनीन हमारी तस्दीक करती हैं जबकि वो यहूदिया थी, तो मुझे बिल्कुल गवारा नहीं हुआ कि मैं उसकी तस्दीक कर दूँ। तो जब मैंने इंतज़ार किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मैंने उन औरतों के बारे में जिक्र कर दिया कि दो औरतें आई थीं बूढ़ी यहूदिया और वो कहती थीं कि कब्र में मुर्दों को अजाब किया जाता है, क्या ऐसी बात है? फरमाया सदकता इन्नहुम युअज़्ज़बून अज़ाबन तस्मउल बहाइम, फरमाया कि उन दोनों औरतों ने सच बात कही है, कब्र वालों को ऐसा अजाब किया जाता है जो चौपाए भी सुनते हैं, सकलैन के सिवा इंसान और जिन्नात के वा तमाम मखलूकात उस आजाब को सुनती हैं और सब के सब उससे पनाह मांगते हैं और अल्लाह की पनाह में आना चाहते हैं। सही मुस्लिम किताबुल मसाजिद की रिवायत है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इसीलिए हमेशा कब्र के अजाब से पनाह मांगा करते थे।
सुनन नसाई किताबुल इस्तियाज़ा के अंदर मौजूद है, जनाब अबू हुरैरा कहते हैं काना यतअव्वज़ु मिन अज़ाबिल क़ब्र व अज़ाबि जहन्नम व फितनतिल अहया वल अमवात व फितनतिल मसीहिद दज्जाल। ये पांच चीज़ें ऐसी हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज के दरमियान भी इनसे पनाह मांगी है। पहली चीज़ कब्र का अज़ाब है, दूसरा जहन्नम का अज़ाब है, तीसरा जिंदगी के फितने हैं कि जिंदगी फितना बन जाए, चौथी मौत का फितना है कि मौत ना आकर दे और इंसान रुल जाए और रुस्वा हो जाए, और पांचवा मसीहुद दज्जाल है। इन पांच चीजों से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज के दरमियान भी पनाह मांगी है और नमाज के अलावा भी पनाह मांगी है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इससे हमेशा पनाह मांगा करते थे और हमेशा इनसे पनाह मांगते थे कि अल्लाह ताला इन चीजों से हमें बचा लीजिए और हमें महफूज फरमाइए। अब कब्र का अजाब जो है चंद वजूहात की बिना पे शरिया में मुकर्रर है कि चंद वजूहात की बिना पे होता है, जिसमें से पहली वजह यह है कि इंसान का काफिर होना या मुशरिक होना। जब इंसान काफिर या मुशरिक हो जाए तो उसके लिए कब्र में अजाब किया जाता है। अलियाज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरी अनफुसिना, सूरतुल अनआम आयत नंबर 93, अल्लाह सुबहानहु व तआला फरमाता है वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा औ क़ाला उहिया इलैया वलम युहा इलैहि शैउन वमन क़ाला सअन्ज़िलु मिस्ला मा अन्ज़लल्लाह वलौ तरा इज़ ज़ालिमून फी ग़मराति الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الحون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون। अल्लाह कहते हैं मुतकब्बिरीन का अंजाम देखो क्या होगा, उससे बड़ा भला कौन जालिम होगा जिसने अल्लाह पर बोहतान बांधा और ये यूं कहा कि मेरी तरफ भी वही की जाती है, हम अपने रसूल की तरफ वही करते हैं, ये झूठ खोर बोलता है कि वही तो मेरी तरफ भी होती है, हालांकि उसकी तरफ कोई वही नहीं की गई है। या जो यूं कहे कि मैं भी ऐसी चीज नाजिल कर सकता हूं जो अल्लाह ने नाजिल की, उससे बड़ा जालिम कौन होगा, भला कुरान का क्या मुकाबला है, और कुरान के एक हरफ का भी ये मुकाबला नहीं कर सकते, और हुरूफ मुकत्तआत जैसे लफ्ज कायनात में कोई बना के नहीं ला सकता। ये कहता है कि मैं कुरान नाजिल कर सकता हूं, मैं भी ऐसी वही नाजिल कर सकता हूं, इससे बड़ा जालिम कौन होगा। ए नबी, काश के आप उस वक्त जालिमों को देखें जब ये जालिम मौत की सख्तियों में मुब्तला होंगे और फरिश्ते इनकी तरफ अपने हाथों को फैलाकर कहेंगे निकाल अपनी जान, और इसकी जान ना निकल रही होगी। आप देखें उस वक्त इनके साथ क्या मामला किया जाएगा, फरिश्ते कहेंगे निकालो अपनी जानों को, आज तुम्हें जिल्लत का अजाब दिया जाएगा, रुसवाई का अजाब दिया जाएगा, क्योंकि तुम नाहक बातें अल्लाह के जिम्मे लगाते थे और उनकी आयतों को मानने के बजाय उनसे तकब्बुर किया करते थे। इनका अंजाम देखो कि इनके साथ अल्लाह के फरिश्ते क्या अंजाम करेंगे। अब रूह निकलते हुए भी मामला, और रूह निकलने के बाद कब्र में दफन करने के बाद भी शदीद मामला। तो यहाँ पे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर हुक्म उतारा गया कि इनके साथ कब्र के अंदर जो मामलात होंगे वो शदीद तरीन होंगे, और शदीद तरीन मामलात के अंदर इनको मुब्तला कर दिया जाएगा। अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जनाब अबू सईद खुदरी कहते हैं कि जनाब ज़ैद इब्ने साबित रजी अल्लाह तआला ने बयान करते थे कि एक दफ़ा अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम बनू नज्जार के बाग में अपने खच्चर पर सवार थे और हम भी आपके साथ साथ थे, अचानक खच्चर ने बिदकना शुरू कर दिया, करीब था कि वो बिदक बिदक कर दो टांगों पे खड़ा हो जाए और आपको नीचे गिरा दे। अब हम भी ताज्जुब में कि अगर वही आए तो जानवर की कैफियत अजीब होती है, उस पर तो दबाव बढ़ता है, क्योंकि कई दफा ऐसा हुआ कि रसूलुल्लाह सवारी पे सवार और वही आई तो हमें लगता था कि जानवर के जोड़ खुल जाएंगे, इतना जानवर पे दबाव आता था। तो यहां तो खच्चर ने बिदकना शुरू कर दिया और ऊपर अल्लाह के नबी सवार हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काम ने जायजा लिया तो देखा कि चार पांच या छह कब्रें बनी हुई थी जहां पर यह खच्चर बिदक रहा था। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि सामने कब्रें हैं तो सवाल किया, मैं यारिफु असाबा हजील कबूर, कोई ये जो दफन है इस बनू नज्जार के मोहल्ले में, कोई इनको जानता है कि ये कौन लोग हैं, किसी को पता है कि भला ये कौन लोग हैं। एक आदमी कहने लगा जी मैं जानता हूं कि ये कौन है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फमता माता हा उलाई, जरा ये बताओ कि ये लोग मरे कब थे, कितनी पुरानी इनकी खबरें हैं। उस आदमी ने कहा मा तू फिल इशराकी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ये सारे के सारे
हालत शिर्क में मरे हुए हैं और जमाने शिर्क में शिर्किया कैफियत में मुश्रिकाना जिंदगी गुजारते हुए मुश्रिकाना मौत पे मरे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, सही मुस्लिम किताबुल जन्नत व नईमहा बाब के अंदर जिक्र फरमाया, फरमाया इन हाजिल उम्मा तुबतला फी कुबूरिहा फलौला अन ला तदाफनु लदउतुल्लाह अन युस्मिअकुम मिन अज़ाबिल क़ब्र अल्लज़ी अस्मउ मिन्हु। फरमाया अगर ये उम्मत, बेशक ये उम्मत कब्रों में आजमाई जाएगी, अगर इस बात का खदशा ना होता कि तुम इस बात को सुनने के बाद अपनी मैयतों को दफन करना छोड़ दोगे, तो मैं अल्लाह से दुआ करता कि तुम्हें भी अजाब कब्र सुनवा दे, जिस तरह अल्लाह बजरिया वही मुझे इस वक्त सुनवा रहा है कि इनके साथ क्या हो रहा है। मैं दुआ करता कि तुम लोग भी सुन लो ताकि तुम्हें अकल आ जाए। और लेकिन खदशा इस बात का था कि वो सुनने के बाद तुम अपनी मैयतों को दफनाना बंद कर दोगे और किसी मैयत को कब्र में उतारना बंद कर दोगे। इतना सख्त मामला है और कब्र के अंदर इतना सख्त मामला है, क्योंकि ये लोग मुशरिकीन थे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से इनके लिए इंतहाई सख्त तरीन नौयत हुई और सख्त तरीन मामला हुआ। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुशरिकीन के लिए दुआ फरमाई थी, जब खंदक के दिन इन्होंने तंग किया और नमाज असर को पढ़ने नहीं दिया, जालिम तैयार बैठे थे कि एक नमाज है जो इनको अपनी जानों से ज्यादा अजीज है, ये जैसे ही उस नमाज में लगेंगे हम इन पर हमला करेंगे। और इस चक्कर में जिब्रील ने कहा कि आपने नमाज को आगे बढ़ाना है, आपने बिल्कुल मौका नहीं देना है, फरिश्ते आपके साथ खड़े हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की असर की नमाज कज़ा हुई तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इन पलीद मुशरिकों के लिए बद्दुआ फरमाई, मला अल्लाह वबुयूतहुम नारा, अल्लाह इनकी कब्रों को भी आग से भर दे और इनके घरों को भी आग से भर दे, कमा हबसूना, जिस तरह इन्होंने हमें आपकी इबादत से रोके रखा, वशगलूना अनिस सलातिल वुस्ता, और इन्होंने हमें बीच वाली असर की नमाज से हमें महरूम कर दिया, हमें मशगूल कर दिया, हत्ता गाबतिश शम्स, यहां तक के सूरज गुरूब हुआ। ए अल्लाह के नबी, इनकी कब्रों को भी जहन्नम की आग से भर दे और इनके घरों को भी जहन्नम की आग से भर दे। तो यहां अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक के मौके पर मुशरिकीन के लिए बद्दुआ फरमाई और दुआ भी यही फरमाई कि अल्लाह इनकी कब्रों को जहन्नम की आग बना दे और इनके घरों को जहन्नम की आग बना दे, क्योंकि ये हमें इबादत करने नहीं दे रहे। और यहां तक कि सूरज गुरूब हो गया। यहां से एक नुकता है, मुशारुन इलैहि अगरचे एक अलग तरफ इशारा जाता है लेकिन नुकते की बातें समझना जरूरी है। लोग मुबालगा करते हैं हद से ज्यादा, बड़े बड़े मुबालगे करते हैं। एक सहाबी है, उनके बारे में मुगालता है लोगों को कि असर की नमाज निकलने लगी, सूरज गुरूब होने लगा, उन्होंने अल्लाह से दुआ की, सूरज रुक गया। जब तक नमाज नहीं पढ़ी सूरज रुकू रहा, सूरज रुका रहा और अपनी जगह से ना हिला। इसी तरह एक हजरत जी हैं, मैं तफसील में जाना नहीं चाहता, तो वो आपके मुल्क में पाए जाते हैं, उनका नाम ही रख दिया फुलान और फुलान। मैं जैसे कि गुजारिश कर रहा हूं कि मैं तफसील में नहीं जा सकता, ताहम यह कि उनके बारे में भी मशहूर है कि उन्होंने सूरज को उंगली से इशारा किया रुक जा और वो भी रुक गया। तो यहां अल्लाह के प्यारे नबी खातिमुन नबीयीन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सूरज नहीं रुका तो सहाबी के लिए कैसे रुक सकता है और उस अल्लाह के नेक बंदे के लिए कैसे रुक सकता है। ये लोगों की अपनी बातें हैं जो लोग करते हैं। ये जरूर है कि एक नबी है जिन्होंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मैं मैदान जिहाद में हूं और अल्लाह ये सूरज गुरूब हो रहा है तो आप कुछ रहम फरमाइए कि मुझे इबादत का मौका मिल जाए। ये बनी इसराइल के अंबिया में से एक नबी है और वो नबी का वाकया सच्चा है कि उन्होंने सूरज को खिताब करते हुए कहा था कि ए अल्लाह की मखलूक, तू भी अल्लाह की पाबंद है और मैं भी अल्लाह का पाबंद हूं, तुम अल्लाह के हुक्म से कुछ देर रुको और गुरूब ना होना यहां तक कि मैं अल्लाह की इबादत करूं। तो अल्लाह ने उस नबी की बात रखते हुए मोजजा दिखाया और वो सूरज कुछ देर के लिए रुका है, उसके अलावा कभी ऐसा नहीं हुआ है। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असर की नमाज फौत हो गई और सूरज नहीं रुका, सूरज चलता रहा अपने निजाम में दौड़ता रहा तो यहां तक सूरज गुरूब हुआ और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उनके लिए बद्दुआ फरमाई कि अल्लाह इनकी कब्रों को जहन्नम की आग से भर दे। दलील मिल गई कि कब्र के अजाब में इंतहाई सख्तियों का मामला होता है और कब्र में जाने के बाद इंतहाई सख्ती का मामला होता है। अब बहुत से हजरात ऐसे हैं, मैं फिर एक नुक्ते की बात करके आगे बढ़ता हूं, वक्त बहुत कलील है, वो कब्र के अजाब को नहीं मानते, वो कहते हैं कब्र वबर में कोई अजाब नहीं है, बरज़ख में अजाब होता है। तो अल्लाह के नेक बंदो, बरज़ख और कब्र में फर्क क्या है, इस मतलब को समझ लीजिए, सिर्फ एक कहने की बात है,
एक है कान को सीधा पकड़ना और एक है नाक के बराबर वाले हिस्से को पकड़ लेना, चीज एक ही है। बरज़ख का माना होता है पर्दा, जो चीज दुनिया से आपको ओटक में कर दे वो बरज़ख है। कब्र कहते हैं गढ़े को जिसके अंदर मैयत को दफनाया जाता है, वो नजर आ रही है। जब कब्र में मैयत को दफना के आ गए तो उसके साथ जो कुछ हो रहा है वो आपको नजर नहीं आ रहा है, यही बरज़ख है, अलग कोई चीज नहीं है। लोगों ने अलग अलग एक मसला बना दिया कि जी बरज़खी मामलात अलग हैं और कब्र के मामलात अलग हैं। तो भाई जो कब्र है असल में वही बरज़ख है। अब मैयत के साथ अच्छाई हो रही है, नूर की बारिश हो रही है, या कब्र अजाब इलाही से तन्नूर बन गया है, ये क्या मामला है ये सिर्फ अल्लाह जानता है। तो ये बरज़ख है, पर्दे के पीछे है, हमें नहीं पता, इंसान को नहीं पता चलेगा, जिन्नात को नहीं पता चलेगा, उनके सिवा सारी मखलूकात महसूस कर सकती हैं कि इस कब्र वाले के साथ क्या कुछ हो रहा है। तो यही बरज़ख है और यही कब्र का मामला है, इन दोनों में फर्क नहीं है। लिहाजा कब्र का आज़ाब हक है, जैसा कि अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और यही बरज़खी मामला है, क्योंकि बरज़ख पर्दे की बिना पे इसको कहा जाता है, पर्दे के पीछे मामलात हैं जो हमें नजर नहीं आ रहा है। लिहाजा दोनों में फर्क कोई नहीं है, अकलन और शरअन दोनों एक ही चीज है और उन दोनों में कोई फर्क नहीं है। अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जनाब बरा बिन आज़िब रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान कर रहे हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दिन बाहर निकले तो फरमाया यहूदु तुअज़्ज़बु फी कुबूरिहा, फरमाया कि यहूदियों को अजाब किया जा रहा है उनकी कब्रों में, क्योंकि वो भी हालत शिर्क में मरते हैं और शिर्क और इर्तिदाद में मरते हैं, तो अल्लाह उनकी कब्रों में भी उनको अजाब कर रहा है और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके लिए सख्त तरीन मामला फरमा रहा है। लिहाजा इंसान को चाहिए कि इंसान कुफ्र और शिर्क से इज्तनाब करे, वगरना कब्र में सख्त तरीन मामलात होने हैं और सख्त तरीन मामले के अंदर इंसान को दाखिल कर दिया जाएगा। दूसरी जो चीज है जो कब्र में बहुत ज्यादा तंग करने वाली है और अजाब कब्र का बाइस और सबब बनने वाली है, वो इंसान का निफाक है। वो निफाक है, और निफाक क्या है? अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इरशाद फरमाया, सूरह तौबा आयत नंबर 101 है, फरमाया वमिम्मन हौलकुम मिनल आराबी मुनाफिकून वमिन अहलिल मदीनति मरदू अलन निफाक ला तअलमुहुम नहनु नअलमुहुम सनुअज़िबुहुम मरतैन सुम्मा युरद्दून इला अज़ाबिन अज़ीम। ऐ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इनको बताओ, तुम्हारे इर्द गिर्द बसने वाले देहातियों में कुछ मुनाफिक हैं जो खुद मदीना में, फरमाया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इनको बताइए, तुम्हारे इर्द गिर्द बसने वाले देहातियों में से कुछ मुनाफिक मौजूद हैं, खुद मदीना में भी कुछ लोग मौजूद हैं जो अपने निफाक पे अड़े हुए हैं और अपने निफाक को छोड़ने पे तैयार नहीं, इन्हें आप जानते नहीं, आपको नहीं मालूम, हम जानते हैं कौन मुनाफिक है, हम जानते हैं कौन मोमिन है, अन करीब हम इन्हें दुगना अजाब देंगे और दो मरतबा सजाए देंगे, फिर वो बड़े अजाब की तरफ लौटाए जाएंगे और इनके लिए कोई माफी वाफी का ऐलान नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन यहां पे फिर इरशाद फरमा रहा है कि जो अपने निफाक पे अड़ जाते हैं उनके लिए दो मरतबा अजाब है और अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां शदीद अजाब में वो दाखिल किए जाएंगे। अब आप सोचिए कि हम में से कितने हजरात ऐसे हैं उनमें निफाक की अलामतें पाई जाती हैं, तो अब हमें इनसे बचने की जरूरत है और हमें इनसे परहेज की जरूरत है ताकि हम कब्र के अंदर महफूज रहें और कब्र के अंदर जो है शिद्दतनाक और तबाहकुन अजाब के अंदर दाखिल ना हो। जब तक हम इससे एहतियात नहीं करेंगे उस वक्त तक अल्लाह सुबहानहु व तआला के यहां दर्जा हमारा बुलंद नहीं हो सकता। लिहाजा दर्जा बुलंद करने के लिए निफाक वाली तमाम सूरतों से बचने की जरूरत है। और आयतुल मुनाफिकी सलासुन औ अरबाउन, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस में तीन और एक में चार है खसलतें, फरमाया जिसमें यह खसलतें तीन या चार पाई गई वो मुनाफिक है और जिसमें एक खसलत पाई गई वो भी पक्का मुनाफिक है और जिसमें सबकी सब पाई गई वो भी खसलतों वाला मुनाफिक है। तो पहली बात क्या है? हद तक कदबा, जब भी बात करेगा तो झूठ बोलेगा और झूठ पे झूठ बोलेगा, चाहे दीन की बात हो, चाहे दुनिया की बात हो, चाहे मुआशरे की बात हो, चाहे सियासत की बात हो, झूठ खोर होगा, बड़ा झूठा होगा, बड़ी झूठ बातें करने वाला होगा, तो ये बड़ा मुनाफिक है। वैजा तुम्हें न खाना, जब अमानत रखी जाए सकीला हो या खफीफा हो, छोटी हो या बड़ी हो, ये उसमें खयानत कर देगा और बड़ा ही खाइन होगा, बड़ा ही खाइन होगा, बड़ी जबरदस्त खयानत करने वाला होगा। वैजा वादा अखलफ, और जब भी वादा करेगा चाहे छोटा हो या बड़ा हो, वादा खोर होगा, वादा तोड़ देगा, झूठ भी बोलेगा
अमानतें भी खा जाएगा, वादों को भी तोड़ देगा। और चौथी सिर्फ के जब इसको गुस्सा आएगा, ये झगड़ा और बड्डा करेगा, तो ये मुंह से ऑल फॉल बकेगा और मुंह से गालियां निकालेगा, तो ये गाली निकालने वाला बदखू होगा कि जिसके अंदर निफाक की अलामतें पाई जाएंगी। आपको पता है मुनाफिक नमाजी भी होता है, जकाती भी होता है, हाजी भी होता है। अल्लाह ने इतना खतरनाक बनाया है इसे, ये नमाज भी पढ़ेगा, वादे भी तोड़ेगा, जकाते भी देगा, लोगों की अमानतें भी खा जाएगा, हज के लिए भी जाएगा, और फिर भी अपने वादों को तोड़ता चला जाएगा। आज देखें हम में से कितनी नौयतें मुसलमानों की ऐसे हैं कि वादों पे वादे और झूठ पे झूठ और खयानतों पे खयानतें करते हैं, और आगे से हमें गुस्सा है तो हम गालियों पे गालियां देते हैं और हम कहते हैं कि हम मोमिन हैं, हाजी साहब हैं, हम नमाजी साहब हैं, हम जकाती साहब हैं, हम साइम हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं जिसमें इनमें से एक खसलत पाई गई वो भी पक्का मुनाफिक है, और जिसमें सारी खसलतें पाई गई वो भी पक्का मुनाफिक है। ये मुनाफिक की अलामतें हैं, इससे फौरी तौर पे बचने की जरूरत है, मुझे और आपको, हम सबको बचने की जरूरत है। ये मौजू शुरू करने की वजह क्या है कि कब्र का अजाब तो हक है, अब उससे बचने की बहुत जरूरत है ताकि हमें पता चल जाए कि कौन कौन सी चीजें हैं जो हमें फंसाने वाली हैं, तो हम सब इंशाअल्लाह रहमान उन चीजों को छोड़ने वाले और उनसे बचने वाले बने ताकि अल्लाह के यहां पकड़ ना हो। और जो आखिरत का दायमी सिलसिला शुरू होने वाला है, जो अभी शुरू हुआ या कल शुरू हुआ अल्लाह के हुक्म से, तो उसकी पहले से तैयारी हो जाए। जब हम सफर पे जाते हैं तो वहां की मुश्किलात के बारे में पहले से जानने की कोशिश करते हैं कि क्या क्या मुश्किलात आएंगी, उसकी तैयारी करते हैं, तो हमें कब्र से अजाब से बचने की तैयारी की बहुत जरूरत है। और हमें खूब तैयारी की जरूरत है कि हम अपने आप को कब्र के अजाब से बचाएं। ये सारे दुनिया वाले तो जितनी इज्जत और इकराम करते हैं, ये तो धड़ाम तख्ता हो जाएगी, एक मिनट में निकल जाएगी। यहां हजरत की रूह निकली और वहां कौन, और मैं कौन, और ये कौन, कंधों पे उठाएंगे ज्यादा से ज्यादा, रोते धोते छोड़ के आ जाएंगे। फिर तो मामला अकेला है, हमारा और हमारे रब का है। लिहाजा हमें अपने रब को राजी करना है, हमें अपने रब को दोस्त बनाना है, हमें अपने रब की दोस्ती चाहिए, हमें कब्र के अजाब से पना चाहिए, क्योंकि कब्र से बचाने में तो कोई काम नहीं आएगा, कोई भी काम नहीं आएगा। कब्र में बचाने के लिए कोई नहीं आने वाला है। इंसान के अपने आमाल हैं, इंसान की अपनी नेकियां हैं जो उसको बचाएंगी, तो हमें उसकी बहुत फिक्र करनी है, उसकी तैयारी करनी है, सुस्ती नहीं करनी। अब सुस्ती का वक्त खत्म हो गया, क्योंकि पता नहीं है कि आज जाना पड़ेगा या कल जाना पड़ेगा, क्या पता चलता है। आजकल तो बुरा सा जो इतने लाड और प्यार करते हैं कि जब तक दुनिया है, दुनिया की चाहतों में गरक और मुस्तगरक रहते हैं, और यहां इंतकाल हुआ और वहां अस्पताल ले गए, और अस्पताल से मक्सले ले गए, और वहीं से ले गए कब्रिस्तान, घर तक लाना गवारा नहीं करते कि बस अब्बा मर गए, अब आने की क्या जरूरत है, अब तो रवानगी रवानगी है, बस इनको जल्दी से रवाना करो ताकि कंधों से बोझ उतर जाए। तो मेरे भाई, हमारी जिंदगी का तो एक ये धमाका है, एक बुलबुला है, बस अभी फटा और कल फटा। लिहाजा तैयारी करें, खूब तैयारी करें, खूब तैयारी करें, खूब तैयारी करें, अल्लाह को राजी करके जाए, इतना जखीरा लेके जाए इंशाल्लाह कि इस्तकबाल भी आलीशान हो, और वहां पे यही कहा जाए कि नुम कनौ मथिल उरूस, जैसे दुल्हन एक नित नए घर में आराम करती है थोड़ी बेचैनी के साथ, लेकिन फिर उसे करार आ जाता है कि ये मेरा असली घर है, ऐसे तुम अपने असली घर में सो जाओ, मजे से सो जाओ, जन्नत की खिड़कियां खोली जाए, लिबास पहनाया जाए और कहा जाए सो जा बच्चे, अभी तेरे लिए मजे ही मजे हैं। तो उसके लिए हमें जखीरा करना पड़ेगा, उसके लिए सामान जमा करना पड़ेगा, उसके लिए बहुत सारी नेकियां जमा करनी पड़ेंगी, उसके लिए बहुत सारी इसलाह करनी पड़ेगी, उसके लिए बहुत सारी दुनिया की चीजों को छोड़ना पड़ेगा जो बिलाखिर छोड़कर जानी है। यह बात अपने पल्ले बिठा लीजिए और अपने जिम्मे लगा लीजिए कि जिस दुनिया के लिए हम सब कुछ करते हैं, इसने हमें छोड़ना है, ये हमें छोड़ेगी। अब आप इसको छोड़े या ना छोड़े, ये आपका मसला है, ये तो छोड़ के चली जाएगी और ये आपसे पूरी की पूरी खिंच जाएगी। सिर्फ चंद लम्हों की बात है, ये अभी गई या कल गई, इसने जाना है। तो जो चीज आपके साथ जाएगी, आप उसकी तैयारी फरमा लें और आप उसके लिए खूब मेहनत कर लें और आप खूब अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताबे हो जाएं ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ दर्जा बुलंद हो। लिहाजा कुफर और शिर्क और निफाक से अपने आप को बचाइए, जहाँ तक मुमकिन हो सके इनसे एहतियात कीजिए, और अपने आप को बचा कर अल्लाह के हवाले कर दीजिए, अल्लाह से तौबतुन नसूहा कर लीजिए, रब्बुल आलमीन से दोस्ती लगा लीजिए, रब्बुल आलमीन की मोहब्बत में मुस्तगरक हो जाइए और रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीक में अपने आप को दाखिल कीजिए ताकि अल्लाह की मेहरबानियों में दाखिल हो। अल्लाह से दुआ
दुआ करता हूँ रब्बे ज़ुल्जलाल मुझे आपको हम सबको कमा हक़ हो कब्र के हकीकी अज़ाब से बचने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, हमारे मरहूमीन की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको नेक सवाले आमाल करके जन्नत में बग़ैर हिसाब किताब इंशाअल्लाह दाखिले की तौफीक नसीब फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन। अल्हम्दुलिल्लाह الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا। दो चीजें आपने सुन ली कि जिसकी वजह से अजाब कब्र होता है। तीसरा नुकता जो फरमाया गया सूरत त्वाहा आयत नंबर 124 सूरत त्वाहा आयत नंबर 124 में फरमाया तीसरा नुक्ता जिसकी वजह से अजाब कब्र होता है फरमाया वो मन आराजा अन जिक्री फइन लहू मईशतन ज़नका वनहशुरुहु यौमल क़ियामती अअमा। फरमाया कि जिसने मेरी नसीहत से और मेरे जिक्र से और मेरे दीन से मुंह फेर लिया बेशक इसके लिए तंग जिंदगी से गुजरना है और हम उसे क़ियामत के दिन अंधा करके उठाएंगे। इसकी दुनिया में आंखें थी बहुत तेज, अल्लाह के यहां इसको अंधा करके उठाया जाएगा तंग जिंदगी से गुजार कर जो दुनिया की भी हो सकती है और कब्र की भी हो सकती है। हम इसको अंधा करके अजाब की कैफियत में उठाएंगे। जनाब अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं जामिउल बयान में इमाम इब्ने जरीर तबरी रहमहुल्लाह इरशाद फरमाते हैं कि इन्ना मईशतन ज़नका लती क़ाल अल्लाहु अज़ाबुल क़ब्र। फरमाया कि तुम्हें पता है मईशतन ज़नका से मुराद क्या है? अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु कहते थे इससे मुराद कब्र का अजाब है। अल्लाह कहता है इसको तंग जिंदगी यानी अजाब कब्र से गुजारेंगे, बहुत तंग होगा ये कब्र में जाने के बाद, बहुत परेशान होगा ये कब्र में जाने के बाद, निकलने का रास्ता तो कोई होगा नहीं, और उसके बाद इसको अंधा करके उठाया जाएगा कि ये अल्लाह की रहमत से भी महरूम होगा। तो मेरे भाई हमें चाहिए कि हम जिक्रुल्लाह को आदत बनाएं, जिक्रुल्लाह जिस कदर हो सके करने की कोशिश करें ताकि रहनुमाई इलाहिया हासिल हो जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ जिक्र खैर हासिल हो जाए और जो हकीकी कामयाबी है वो इंशाल्लाह मिल जाए। इसके लिए बहुत ज़्यादा इंसान को गौर व फिक्र की ज़रूरत है ताकि इंसान कमा हक़ हो, अल्लाह तबारक व ताला के बताए हुए उसलूब पे चले। अल्लाह से दुआ करता हूँ रब्बे ज़ुल्जलाल मुझे आपको हम सबको जिक्रुल्लाह से अपनी ज़बानें हमेशा तर करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला निफाक एतिकादी और निफाक अमली और निफाक कौली और निफाक की जुमला अकसाम से मुंजमिला तौर पर बचने की तौफीक नसीब फरमाए। एक नुक्ता याद रखिए, उस आदमी की बड़ी शान है जिसने अल्लाह के दीन को सीखने के लिए अपनी मेहनतों को सर्फ किया और अल्लाह के दीन को आसान बनाने के लिए कुरान का तर्जुमा लिख दिया। उसके बाद जिस जिसने उस कुरान को पढ़ा और जिस जिसने उस तर्जुमे को सीखा और आगे सिखाया तो उसकी कब्र नूर से मुनव्वर होती जा रही है क्योंकि वो अपने लिए सदका जारिया बना दिया। हमारे लिए बड़ी मिसाल जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की है। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वादी गैरूजी ज़िरा में अल्लाह का घर बनाया था। आदम ना आदम की जात वादी गैरूजी ज़िरा था, कोई खेती कोई पौधा भी नहीं था, पत्थर के संगलाख चटाने थी। अल्लाह ने कहा यहां मेरा घर बनाओ। अल्लाह यहां कौन आएगा? कहा यह तुम्हारा काम नहीं है, तुम्हारा काम है यहां हमारा घर बना दो। जनाब इब्राहिम ने अपने बेटे इस्माइल के साथ घर बनाया। मजदूर भी नहीं मिलते थे, कोई कुछ नहीं मिलता था, ना आदम ना आदम की जात, दूर दूर तक कुछ भी नहीं था। फिर अल्लाह ने क्या किया? उस बेआबाद जगह को ऐसा आबाद किया कि कयामत तक अगर कोई सबसे ज्यादा आबाद रहेगा तो वो अल्लाह का घर आबाद रहेगा। तो ये अल्लाह की शान है। सारा का सारा सवाब जनाब इब्राहिम के जिम्मे में लगा दिया। जो बैतुल्ला जाता है मेहनत वो करता है, सवाब में इब्राहिम शरीक हो जाते। बनाया किसने? इब्राहिम। आगे सिखाया किसने? इब्राहिम।
कितने मुअज्जिन हैं हरमैन के, आवाजें लगाते हैं हय्याल सला हय्याल फला। नियत किसकी है? जनाब इब्राहिम ने चोटी पे खड़े होकर बुलाया था, कोई सुनने वाला बजाहिर नहीं था। अल्लाह ने कहा हम दुबले पतले ऊंटों पर लोगों को लेकर आएंगे, सवाब तुम्हें मिलेगा, तुम हमारे ऑर्डर को फॉलो करो, ये छोड़ो कि आगे क्या होगा। तो आज अगर हम कोई काम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कर लेते हैं तो ये हमारे लिए जन्नत तक जाने वाला अमल है, जन्नत तक ले जाने वाला अमल है। आप अमल को छोड़ देते हैं, अमल आपको नहीं छोड़ता, उसका सवाब आपको कभी नहीं छोड़ता और वो आपके साथ लगा रहता है यहां तक कि आपको जन्नत में दाखिला दे देता है। लिहाजा कोशिश करें, कुरान को सीखें, हदीस को सीखें, ताकि कम से कम राह निजात हो जाए, राह आखिरत बन जाए, अल्लाह के यहां दर्जा बुलंद हो जाए। अल्लाह से दुआ करता हूं रब्बे जलाल आप सबका आना बैठना सुनना समझना सब अपनी रहमत से कबूल व मंजूर फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की कामिल मगफिरत फरमाए। अल्लाह ताला अजाब कब्र से महफूज फरमाए और जो असबाब कब्र के अजाब के हैं अल्लाह ताला उन सब से बचने की तौफीक नसीब फरमाए। ये कुछ असबाब हैं जो शरिया में मुकर्रर हैं, इंशाल्लाह जिंदगी रही तो अगले जुम्मा फिर उसके ऊपर मजीद बात करेंगे। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला जो कुछ हम बयान करते हैं अल्लाह सबसे पहले हमें खुद अमल की तौफीक नसीब फरमाए। रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم। आखिर में अपने वालदैन के लिए दुआ की दरख्वास्त करता हूँ, दुआ फरमाइए या अल्लाह मेरे और हम सबके माँ बाप की कामिल मगफिरत नसीब फरमा। या अल्लाह हम सबके माँ बाप की कामिल मगफिरत नसीब फरमा और हम सबको अपने माँ बाप के लिए सदका जारिया बनने की तौफीक नसीब फरमा। अपने बड़े वाले साहब के लिए खुसूसन दुआ की दरख्वास्त करता हूँ, दुआ कीजिए अल्लाह ताला से या अल्लाह चलते हाथ पांव आजजी के साथ खैर के साथ आफियतों के साथ बगैर मोहताजगी के बगैर रुसवाई के अल्लाह अपने पसंदीदा बंदों में शामिल होकर शहादत के साथ अपनी बारगाह में आने की तौफीक नसीब फरमा। अल्लाह अपनी पसंदीदा बंदों में शामिल करके अपने पास आने की तौफीक नसीब फरमा। रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। आमीन या रब्बल आलमीन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जती अम्मा यसिफून। والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।